बॉक्स के अंदर है। इस बॉक्स को मैंने खोल लिया हूँ। अब इसे निकाल लेना है, जो कि ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जो अंदर की चीज़ दिख रहा है उसे बाहर निकालना है। तो बाहर निकल गया है, काफ़ी अच्छा दोस्तों मिल गया है। इसके अंदर है क्यूब गेम। तो चलिए इसे फोड़ लेता हूँ और आपको दिखा देता हूँ क्यूब गेम कैसे स्पीड में है, जो कि 3 स्पीड लिखा हुआ है, जो कि मुझे पड़ा है 154, जो कि 194 है। तो चलिए इस टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। तो इसे कैनप भी ले लिया हूँ, तो इसे फटाफट से फोड़ लेता हूँ। तो इसे इस तरह से फोड़ लिया। अब इस तरह से काटना है मुझे। तो काट ही नहीं रहा, थोड़ी सी रुकिए। दोस्तों देखो, फाइनली ये बाहर निकल के आ गया है। तो चलिए इसे फटाफट से बाहर निकल लेता हूँ। तो दोस्तों ये जो है काफ़ी अच्छा है, तो इसे फेंक देता हूँ। देने के बाद ये है, देखो वो काफ़ी अच्छा लगा यार। 180 रुपीज़ लिखा हुआ है। इसका जो डिज़ाइन है काफ़ी अच्छा लगा, दिख रहा है, जो कि अंदर से भी दिख रहा है। छोटे से बच्चे लेकिन बड़ा है, मज़ा ही अलग आ जाएगा। जो कि 3x स्पीड के साथ आता है क्यूब गेम। इसमें लिखा हुआ है डैश क्यूब। तो फटाफट से इसे भी अनबॉक्स खोल लेते हैं। खोल के इसके अंदर वो गेम है उसे जो चीज़ है अब देख ही सकते हैं क्या क्या लिखा दिया गया है, जो कि मेक इन इंडिया में है। वार्निंग 6 ईयर के आगे 6 ईयर जो हुआ है बच्चा पूरा उसी खेल सकते। 6 ईयर के नीचे की जो बच्चे हैं उसे रिकमेंड नहीं कर सकते हैं, जो कि पाजुल गेम दिया गया है। तो चलिए यहाँ से खोल लेते हैं। तो खोल लिया हूँ। खोल के ही काफ़ी अच्छा लगा, वाइट कलर दिख रहा है। इसे बाहर निकल लेता हूँ। तो फाइनली दोस्तों बाहर निकल गया है। वाइट कलर मिल गया था, जो अब मिलते रहते हैं। तो इसके अंदर आ भी है, मज़ा आएगा। थोड़ा रुको दोस्तों, ये निकल गया है, जो कि है 3x स्पीड है। इसे टेस्ट करके दिखाया, जो कि आपके सामने भी टेस्ट करके दिखाऊंगा। देखो देखो, अभी अभी मिला होगा इसको। मेरा तो पहले से टूटी फूटी याद है ना। देखो पूरा मिल गया ना। तो कैसे लगा ये क्यूब, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके आप भी खरीद सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा है, जो कि 3x स्पीड के साथ होता है। तो देखो इतना स्पीड भी करूँ कुछ नहीं होता। देखो मिल 3x स्पीड है, जैसे कि अब देख रहा हूँ। और अभी दिखाऊंगा आपको थोड़ा सा करके। तो देखो अभी करके दिखाऊंगा आपको। कहाँ गया है यार। ऐसे नहीं लाऊंगा। इसके अंदर स्टिकर है या नहीं? स्टिकर नहीं। स्टिकर वाला जो है वो हल्की सी है, वो आपको मार्केट के अंदर 100 से 150 के अंदर मिल जाएगा। ये तो काफ़ी हैप्पी है, कोई भी स्टिकर लगा हुआ नहीं रहता है। इसके अंदर कुछ स्प्रिंग वगैरह है। ठीक है। देखो ये है ना, थोड़ा सा ये है। देखो ऐसे कर लेते हैं। तो पहले तो आप मोबाइल में बिजी था, अब ये ले गया है। तो एक खरीद लिया है, तो आप इससे बिजी रहोगे यार। तो सारा दिन ऐसे ऐसे करते रहोगे। आप सोचोगे कब ये मिल जाएगा, तो कब अच्छा लग जाएगा इसकी जो
गेम है मैं सीख जाऊँगा, ऐसे सोचेंगे। मैं तो इससे कई पहले बार ही खेल चुका हूँ, लेकिन ये ज़्यादा नहीं कैसे कर लेता है। जो जिस पर ही आता है वो बताएगा आसान तरीका है, लेकिन मेरे साथ हार्ड है। तो देखो इतना अच्छा था और मैंने क्या बना दिया यार, कितना अच्छा था यार, क्या बना दिया। जो क्यूब गेम है ये सच में थर्ड एक्स स्पीड के साथ आता है या नहीं। फ्लिपकार्ट में जो कि दिया जाता है थर्ड एक्स स्पीड, जो कि काफ़ी अच्छा है। तो आज इसका टेस्ट रियल में करने वाला हूँ। अगर दूर भी जाए तो रिटर्न कर दूँगा यार, आपकी कसम कहता हूँ। अगर नहीं जाता है तो मैं रख लूँगा। ऐसे तो नहीं जाएगा। तो काफ़ी अच्छा है। अगर आप भी लेना चाहते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज की वीडियो ऐसे ही थी। अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना भूले। तो चलिए ये एंड करते हैं वीडियो।